Dr. Humayoun Taimoor has been a key person to identify the bodies from PK8303 air crash incident. He is the first qualified and trained forensic odontologist in Pakistan. He was also involved in the identification of the victims of PIA-ATR crash in Haveni, which took more than 40 lives, including that of renowned artist late Junaid Jamshed. Parked at Edhi Morge in Karachi, Dr. Humayoun Taimoor is tirelessly working with his team of doctors, Dr. Saman and Dr. Falak. Using the Sindh Government's mobile hospital facility, where he has identified 12 bodies so far. He is identifying the victims using their dental records, which is mostly dependent on previously taken x-rays of the victims. This process does not require a DNA test to be done and gives 100% accurate results. Assalamu alaikum. My name is Dr. Humayoun Taimoor. I am a forensic odontologist. The government has sent me to the crash investigation system in Karachi. And I am leading the NDNA dental identification team. मेरे साथ मेरी टीम में डॉक्टर सुमन और डॉक्टर फलक हैं। ये दोनों डॉक्टर साहिबान कुछ अर्सा पहले ही यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली से फॉरेंसिक ऑडियोलॉजी में एमएस कर रहे हैं और आज ये मेरे साथ मिलकर इस त्यारा हादसे के तमाम जितने भी शहदा हैं उनकी आइडेंटिफिकेशन में मदद कर रहे हैं। मेरी सबसे बड़ी खुशी ये है कि मैं कुछ अर्सा पहले जब हवेली एयर क्रैश हुआ था जिसमें जुनैद जमशेद की मैंने आइडेंटिफिकेशन की थी, मैं अकेला था। आज मुझे खुशी यह है कि मैं आज कराची आया हूँ तो मेरे साथ काम करने के लिए दो नए लोग शामिल हो चुके हैं। मैं उम्मीद करता हूँ इन द फ्यूचर मज़ीद डेंटल सर्जन इस प्रोफेशन को ऑफ करेंगे और लोगों को भी खत्म कर सकेंगे। मेरी गुजारिश है कि हम सबको डेंटल रिकॉर्ड्स को संभाल के रखना चाहिए, ये हमारी आइडेंटिफिकेशन का सबसे अच्छा जरिया है। इंटरपोल की गाइडलाइंस ये कहती हैं कि फिंगरप्रिंट्स से सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन की जाए, उसके बाद डेंटल से की जाए और उसके बाद डीएनए से की जाए। हमारी कोशिश ये है कि हम अपने आइडेंटिफिकेशन प्रोसीजर को इंटरनेशनल गाइडलाइंस के मुताबिक मैनेज करें और एनालाइज कर सकें। मेरी आप तमाम सब लोगों से गुजारिश है कि आप हमारे लिए दुआ कीजिए ताकि हम जल्द अज जल्द शहदा की जो बॉडीज़ हैं वो उनके लवाहिक तक पहुँचा सकें। I am Dr. Suman Sholo and my colleague is Dr. Falak Muracha. We are both graduates from the University of Dandi and we both have our Masters in Forensic Odontology, so we are professionally trained. Recently, we have been here for 7-8 months and this is our first project working on DVI, Disaster Victim Identification. NDMA ke saath hum log is team ka hissa hai aur as Dr. Humayoun Taimoor, wo hamare team lead hain. तो हम लोग यही कर रहे हैं कि ऑफ कोर्स बॉडीज की शनाख्त कर रहे हैं डेंटल डिटेल से, डेंटल रिकॉर्ड से। सो अगेन एज एवरी डेंटिस्ट ऑन एवरी प्लेटफॉर्म, हम लोग यही आप सबको बोलना चाहेंगे कि प्लीज़ अपने डेंटल रिकॉर्ड्स जो हैं उनको मेंटेन करें खुद भी और डेंटिस्ट के थ्रू भी। एंड एज डॉक्टर हुमायूं ऑलरेडी सेड दैट फोरेंसिक ओडोंटोलॉजी इज़ वन ऑफ द प्राइमरी आइडेंटिफायर्स जो कि इंटरपोल ने भी गाइड किया हुआ है। So we would just request everybody to save records, to maintain records and to just keep them up to date to all the dentists and to the general public as well. Other than that, just one more thing, that our country is a poor economy and we're a third world country. We cannot afford DNA and we cannot find fingerprints or DNA every single time. It's not that easy. So we should focus on something. Dental is also a primary identifier and we need to focus on it. We need to highlight, pehle specialties nahi thi, ab teen log hai Pakistan mein, ek Punjab mein hai, hum do Sindh ke hain. To jab log hai, to I think we should be utilized and rest of course depends on, let's see how things go. डेंटल आइडेंटिफिकेशन एक लेबोरियस काम है, इसमें हमें डेंटल ऑटोप्सी कंडक्ट करनी पड़ती है। डेंटल ऑटोप्सी के अंदर हमें बाज़ का जॉज को भी ओपन करना पड़ता है, जॉइंट को ओपन करना पड़ता है, इसकी प्रॉपर टेक्निक है और डिफरेंट डिजास्टर्स में डिफरेंट अप्रोच रखनी पड़ती है। फिर हम तमाम डेंटिशन को एक्सरेज लेते हैं और पहले से मौजूद जो एंटी मॉर्टम एक्सरेज या डेटा होता है उसके साथ वो मैच करते हैं और अगर ये हमारे पास एंटी मॉर्टम डेटा ना भी हो तो तब भी हम बहुत सारी इंफॉर्मेशन जिसमें एज, सेक्स, रेस, प्रोफेशन और इन सम टाइम्स देयर आर सर्टेन मार्क्स ऑन द टीथ तो एक इंडिपेंडेंट आइडेंटिफिकेशन भी कर सकते हैं। इम्प्लांट्स का दौर है, हर बंदा इम्प्लांट्स लगवाता है। इम्प्लांट्स आर ब्यूटीफुल आइडेंटिफायर्स
So because they have specific placement, number one, people use, you know, definitely have data for them. Scalawa, they have certain size shapes. Different companies have different shapes. So these are different, and they have specific decision numbers attached with them as well. Scalawa, medical implants are also very good identifiers. So we work on all these things. My humble submission is, okay, if we are good practicing doctors and we are keeping the data, we should strive for a national data registry. And you know, hame message sabko spread karna chahiye ki hum ek national data registry demand kare, taaki in the case of any kind of disaster, government us data ke zariye jitne bhi log jo fault ho jate hain bill bhai ki unko jald se jald ki jo bodies hain wo unke hawale kar sake. Hum ye University of Health Sciences mein bhi is pe kaam kar chuke hain, aur pichle saal first UHS International Dental Conference ke dauran humne dental data ka इनकार भी किया था, लेकिन हमें उस तरह से गवर्नमेंट की बैकअप नहीं मिली. वाइस चांसलर ने उनकी चेयरमैनशिप में जवेद अकरम साहब की, वी स्टार्टेड ग्लोबल डेंटल हेल्थ एंड एजुकेशन अलायंस. दैट अलायंस वाज मेड बिटवीन सो मेनी यूनिवर्सिटीज, नेशनल इंटरनेशनल, जिसमें ICRC भी है, इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज में चाइना की यूनिवर्सिटी है, और उसके अलावा यूनिवर्सिटी ऑफ क्वीन मैरी. हम सब ने मिल के एक कंसोर्शियम बनाया था, लेकिन ड्यू टू कोरोना एंड फंड्स चीज़ें अभी भी उस तरह चल नहीं सकें, बिकॉज वी वर प्लानिंग टू स्टार्ट फर्स्ट टाइम इन द इंडस्ट्री डेंटल इलेक्टिव फॉर इंटरनेशनल प्लेसेस. तो इंशाल्लाह जब हालात ठीक होंगे तो हम उसको दोबारा शुरू करेंगे और फॉरेंसिक इंडस्ट्री के इलेक्टिव भी उसमें होंगे. बाकी मैं फिर से यंग डेंटल सर्जन्स को कहूँगा कि आप ना उम्मीद ना होइए. डेंटिस्ट्री एक बहुत वाइड सब्जेक्ट है और इसकी जितनी भी स्पेशलिटीज़ हैं वो अपनी जगह पे ग्रो कर रही हैं. दिस माइट बी अ जुवेनाइल स्पेशलिटी फॉर मेनी ऑफ यू, बट इंशाल्लाह ताला आई सी अ ब्राइट फ्यूचर. एंड एज माय यंग कॉलीग्स डॉक्टर समन, डॉक्टर फलक हियर, आई फील एंड आई होप इंशाल्लाह द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान इज रियली गुड हैंड्स. हमारा NDMA की टीम का एक नंबर है 03134171447. मैं तमाम डेंटल सर्जन साहिबान से गुजारिश करूंगा कि आपके जो भी पेशेंट्स इस हादसे में जा बहक हो गए हैं, अगर उनकी फैमिलीज ने आपसे रब्ता किया है या नहीं भी किया, आप बराए मेहरबानी इस नंबर पे हमें वो डेंटल डेटा शेयर कीजिए. और अगर आपके पास कोई डेटा नहीं भी है लेकिन आपके पास कुछ इन्फॉर्मेशन है तो प्लीज़ इस नंबर पर मैसेज करके या मैसेज कर दीजिए, कॉल ना कीजिए क्योंकि काफ़ी लोग हमें कॉल कर रहे हैं इस नंबर पर. इस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कर दीजिए ताकि हम वो आपसे इन्फॉर्मेशन लेने के लिए आपको कॉल बैक कर सकें. हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं.